व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब। मैं हूं नमन और आप देख रहे हैं टेक्निकल नमन। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने हैक्ड गेम्स इंस्टॉल करना चाहते हैं आप, तो वो कैसे इंस्टॉल करें। उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी जिसका नाम है एसी मार्केट, जो कि आपको प्ले स्टोर पर नहीं मिलेगी। तो वो कैसे इंस्टॉल करें वो मैं आज आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अब उसके लिए आपको जाना होगा गूगल में। तो चलते हैं गूगल में, यहाँ टाइप करना होगा एसी मार्केट एपीके। तो मैं इसको टाइप किया हुआ है, तो मैं इंस्टॉल के लिए करता हूँ। यहाँ पर एक लिखा आ रहा है क्रैक गेम्स प्ले स्टोर एंड्रॉयड ऐप्स, इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ लिखा आ रहा है डाउनलोड एसी मार्केट, तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। ये मैंने पहले एक बार 2-3 बार किया हुआ है इंस्टॉल, तो मेरे से परमिशन मांग रहा है। इसको डाउनलोड कर देता हूँ। ये मैंने किया हुआ था इसलिए पहले हो चुका है। ये देखिए, ये मैं इंस्टॉल करूँगा इसे। ये हो रहा है, ये देखिए हो गया है। इसको ओपन करके यहाँ पर लिखते हैं, जैसे कि आपने सबवे सफर इंस्टॉल करनी है, तो यहाँ पर सबवे सफर की सबवे लिखकर ये आ गया है। यहाँ पर लिखा है मेगा मोड। ये देखिए, इसमें सारे प्लेयर्स खुले होंगे। इसमें से आप तीनों वर्जन, कोई भी वर्जन चूज़ कर सकते हैं। मैं लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल करूँगा। ये देखिए, मेरा फास्ट नेट है इसलिए जल्दी हो गया है। ये भी हो रहा है इंस्टॉल। ये हो गया है, ओपन करके आपको दिखाता हूँ। ये मोड बाय केएस सिटी। ये हो रही है लोडिंग। ये देखिए हो चुका है। ये आ गया है, ओके कर दीजिए। कैंसिल। अब मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, इतना ऊपर तक कभी कोई गई है क्या, जो कि ये जा रही है। ये देखिए, ये देखिए। चलिए बैक जाते हैं अपनी एसी मार्केट पर। देखिए, आपको हर एक का मिलेगा। फेसबुक का दिखाऊं? फेसबुक कहाँ गई? ये लिखना पड़ेगा। ये लिख रखा है मैंने, ये आ गया। देखा, नो सेपरेट मैसेंजर नीडेड। इसमें कोई सेपरेट मैसेंजर की ज़रूरत नहीं होगी। ये है। सो गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर देना यार।